पेड़ पौधों से भरा हुआ ये शहर गुवाहाटी मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया है कि मैं इसके ऊपर अब वीडियो भी बना रहा हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद मेरे मन में ये आया कि वॉइस ओवर के बिना तो इसमें काम चलेगा नहीं। ये वीडियो मुझको इतनी पसंद आई है और ये जगह मुझको इतनी पसंद आई है कि मैं चाहता हूँ कि मैं इस जगह पर रहूँ कुछ दिन जा कर के और दोबारा घूमूँ जा कर के, क्योंकि ये जगह इतनी ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है कि इसका कोई जवाब नहीं है। यहाँ पे कभी भी बारिश होती है, कभी भी तूफान आ जाते हैं और जब आता है तो घंटों घंटों आएंगे या तो फिर नहीं आएगा। खूबसूरत नदियाँ, पहाड़, पेड़ और यहाँ के लोग जो कि हंसमुख हैं और हमेशा चिल करते हैं। यहाँ का खाना इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ माई लाइफ, बिकॉज यहाँ खाना इतना सिंपल, जो कि मैं सिंपल खाना खाता हूँ। हम दोनों ने इस खाने को बहुत ज़्यादा इंजॉय करा। यहाँ पे हम गुवाहाटी से गए थे शेरगांव, और शेरगांव का ही ये लोकेशन है जो अभी हम लोग जहाँ पे बैठे हुए हैं और जहाँ बैठे खाना खा रहे हैं। पर ये बात तो कहना बिल्कुल ही सही रहेगा कि अगर आपको ज़िंदगी में कोई भी जगह जानी है और कई बार जानी है तो शेरगांव इज़ वन ऑफ दोज प्लेसेस। थैंक यू सो मच एंड फॉलो आवर चैनल करपल।